हेलो गाइस, जे ट्यूब में एक बार फिर आप लोगों का स्वागत है। और आज की ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि मेरी हर एक ऐसी ही आने वाली लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बनाएंगे अपने नाम की रिंगटोन, और मैं आपको बताऊँगा कि ये आप कैसे करके आप अपने नाम की रिंगटोन बना सकते हो। तो दोस्तों, आज की हमारी ये वीडियो हमारे नाम की रिंगटोन के ऊपर है। तो दोस्तों, बगैर टाइम ज़ाया किए स्टार्ट करते हैं अपनी इस वीडियो को और जानते हैं कैसे रिंगटोन बना सकते हैं। सब्सक्राइब कीजिए जे ट्यूब चैनल को, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि एंड्रॉयड से रिलेटेड हर लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। तो दोस्तों, अपने नाम की रिंगटोन बनाने के लिए हमें जिस वेबसाइट की ज़रूरत होगी उसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो दोस्तों, जब वेबसाइट ओपन करोगे तो ऐसा कुछ इंटरफेस आपके सामने होगा। तो जस्ट आपने सिंपली ऊपर स्टेप 1 में एंटर योर नेम, जिस नाम की आप रिंगटोन चाहते हो वो नाम आपने लिखना है। मैंने अपना नाम लिख दिया है, मेरा नाम जॉन है क्योंकि, तो मैंने नाम अपना एंटर कर दिया। और आप ऐसे सेलेक्ट कर सकते हो नीचे दूसरे नंबर पर कि जब रिंगटोन आए तो वो क्या बजे। तो उसके बाद आप यहाँ से रिंगटोन आप सेट कर सकते हो, चाहे फिर वो अलार्म हो, आईफोन की रिंगटोन हो, मैसेज ट्यून हो, या फ़ोन बेल हो, या रोमांटिक, या थीम म्यूज़िक। तो जो भी आप सेलेक्ट करना चाहो तो वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो, तो वही वो बैकग्राउंड म्यूज़िक पे बजेगा। तो जस्ट सिंपल आपने वो जो सिलेक्ट करना है वो सिलेक्ट कर लो, उसके बाद ओके कर दीजिए। मैंने सेलेक्ट कर लिया और उसके बाद हम लोग यहाँ से नीचे ये जनरेटिंग के ऊपर हम इसके ऊपर क्लिक कर देते हैं और हमारी रिंगटोन बन जाएगी। और आप यहाँ से देख सकते हो कि ये प्रिपेयरिंग हो रही है हमारी MP3 में। तो यहाँ से ही हम लोग इसको डाउनलोड के ऊपर क्लिक करके डाउनलोड भी कर सकते हैं। और अगर आप सुनना चाहो ऑन के कैसी बजती है तो आप वो भी प्ले भी करके देख सकते हो कि कैसी प्ले होती है। John, please तो pick ये हम up the प्ले भी करके call. देख लेते हैं। तो दोस्तों, अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मुझे दें इजाज़त, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना ध्यान रखिएगा, बाय बाय।